वार्निंग, इस वीडियो को देख के आप भी जम्हाई ले सकते हो। पर क्यों? एक बंदा जम्हाई लेता है और पूरी क्लास, बस और ऑफिस सब लेने लगते हैं। रीजन आपके दिमाग का मिरर न्यूरॉन्स है। ये न्यूरॉन्स दूसरों का एक्शन देखकर सेम फीलिंग कॉपी करते हैं। इसीलिए यॉर्निंग एम्पैथी से लिंक्ड होती है। जो लोग इमोशनली क्लोज होते हैं उनमें ज्यादा कॉन्टेजियस होती है। मतलब जम्हाई इज इक्वल टू सोशल बॉन्डिंग का हिडन सिग्नल। योर ब्रेन इज सेइंग आई कनेक्ट विद यू। अब सच बताओ, इस वीडियो के बीच में जम्हाई आई? अगर बायोलॉजी को इजी और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो तो ज्वाइन अस फॉर बायोलॉजी इन 30 सेकेंड्स।